Dear students,
We are not here only to deliver lectures, mathematics, botany, protons and neutrons. Rather, the institution is bound to train your brain, sharpen your mind, develop skills in you and time management. That's why we organize these events. Success usually comes to those who are too busy to be looking for it. This course is especially for you students who came from different areas to participate in this competition. I will name out one by one and you just take your respective seats. Now first of all, I would like to call participants from Kupwara Model School, Gushi. They have been tagged as Team A. Who are you? Here Team A, apni apni position le le. Team bache wahan pe. Zorat Dalia, position ke liye. The second team is from New Model School, Tehran. Team ke liye Zorat Dalia. थर्ड टीम ये हमारे अपने सुखन ये के एंजल्स एजुकेशनल इंस्टीट्यूट, वो भी यहाँ पे आए इनके लिए जोरदार तालियां। फोर्थ टीम जो है वो अल हुदा इंटरनेशनल स्कूल हाय, इनके लिए जोरदार तालियां। क्योंकि आपने बहुत सारे स्कूलों को दावत दी थी लेकिन वो नहीं आए, बदकिस्मती से 5-8 स्कूल थे लेकिन नहीं आए। नाउ इज ऑल द टीम्स आर सीटेड एट देयर रेस्पेक्टिव प्लेसेस, सो लेट मी टेल यू द रूल्स एंड रेगुलेशंस ऑफ दिस कॉम्पिटिशन। ये बच्चों के लिए, तो आप इसमें ज्यादा ध्यान रखोगे, ठीक है, हमें कैसे खेलना है। देयर आर थ्री राउंड सब्जेक्ट वाइज, देयर आर थ्री राउंड सब्जेक्ट वाइज, ओके। द फर्स्ट वन विल बी ऑफ साइंस सब्जेक्ट, the second one will be of general knowledge and the third one will be of Islamic studies. Teen round se subject wise, pehla round jo hai wo science ka hai, dusra round jo hai wo general knowledge aur third round jo hai wo Islamic studies ka hai. Aapko baat samajh aa rahi? Okay, but there are three sub rounds in each subject, sub rounds in each and every subject. That is three sub rounds from science, three from GK and three from Islamic studies. Okay, very good. So, if in conclusion, each and every team shall be posed with three questions from each subject. Three questions from each subject. That is three questions from science, three from GK and three from Islamic studies. Okay. मेरे सामने काफी ज़हीन बच्चे बैठ रहे हैं, इनको बहुत जल्दी जल्दी समझ आ रही है। In sum, total questions for each team shall be 9. Okay? In addition, you may get the bonus questions, pass out questions. Okay? Now all questions carry equal marks, that is 10. हमारे यहाँ पे स्कूल सर बैठे हैं, हमारी टीम का एक मेंबर है। Each question, all questions carry equal marks, वो भी 10. Okay, if you answer one question, you get 10 marks. Okay? And the time for answering each question shall be 60 seconds. That is 1 minute. जवाब देने के लिए आपके पास 1 मिनट का समय है और इस समय के दौरान आप उसका जवाब दे सकते हो। और समय का ख्याल रखने के लिए हमारे पास सारे एक और मेंबर बैठे हैं, तो वो इसका ख्याल रखेंगे। नाउ सपोज इफ एनी टीम वर अनेबल टू आंसर विद इन द गिवन स्पैन ऑफ टाइम, कोई टीम जवाब नहीं दे पाई विद इन द गिवन 1 मिनट के अंदर अंदर, तब क्या होगा? देन द सेम क्वेश्चन शैल बी पास्ड टू द नेक्स्ट टीम, प्रोवाइडेड इंपॉर्टेंट In order of sequence, मतलब अगर हमने टीम ए को क्वेश्चन पूछा उसको जवाब नहीं आया तो टीम बी को पास होगा क्वेश्चन, फिर टीम सी, टीम डी। सपोज हमने टीम डी को क्वेश्चन को ए पूछा, टीम डी को नहीं आया, अब टीम डी के बाद कौन सी टीम आती है? ई। ई के बाद कौन सी वापस आएगी? ए, फिर बी। ऐसे ही इन ऑर्डर ऑफ सीक्वेंस मैंने इसलिए कहा। नाउ प्रोवाइडेड द मार्क्स शैल बी रिड्यूस्ड टू हाफ, आई एम टॉकिंग अबाउट बोनस क्वेश्चन, मार्क्स शैल बी रिड्यूस्ड टू हाफ। बोनस क्वेश्चन जो आपको मिलेगा उसमें आपको 5 मार्क्स मिलेंगे, ओके। एंड टाइम शुड बी रिड्यूस्ड टू 1/6, वेरी नाइस, 10 सेकेंड। टीम मेंबर मिस्टर जॉफर सर, सॉरी मिस्टर जैद सर, यू मेंटेन द स्कोर बोर्ड,
And another member, Mr. Akhtar sir, I request him to please take his seat. वो time का था बैठी गए इसमें. So dear participants, we start from team A, okay? हमने इस बुक जो बुक्स आपके सामने इसमें हमने क्वेश्चन रखे हैं. पहला राउंड जो आपको भी पता है साइंस का है. आपको क्या करना है, एक क्वेश्चन इसमें से चूज करना है. लेकिन ध्यान रहे आपको ये इसमें हमने वो सिलेबस रखे हैं. सिलेबस आपको खोल लेनी है क्योंकि हमने इनको मार्क्स भी ये आंसर भी लगा के रखा है. तो आपको खोलोगे नहीं. यू जस्ट पिक अप वन सिलेबस एंड हैंड इट ओवर टू मिस्टर जाफर सर. और यहाँ बैठेगा क्योंकि साइंस साउंड है तो हमने जाफर सर को याद रखा है. वो आपके सामने क्वेश्चन पड़ेगा, इस चीज का आप ध्यान रखोगे. आप देखोगे ऐसे रैंडमली हाथ डालोगे इसमें से उठाओगे. ओके, तो मैं जाफर सर को ये दावा देता हूँ कि वो यहाँ पे आए और खेलते खेलते अपने स्कोर बोर्ड पे भी नजर रखोगे. हमने इसमें स्कोर बोर्ड बना के रखा है सर. आप इसको थोड़ा इस तरह उच्चारण करें ताकि बच्चों को नजर आए कि इनका स्कोर भी कितना होगा टीम में. मैं आपको थोड़ा सबसे पहले यार एक टीम में एक एक मेंबर यहां पे आओ. एक एक मेंबर आ जाओ यहां पे और देख लो ये जो बॉक्स है यहां पे हमने क्वेश्चंस किए हुए क्वेश्चंस रखे हैं. ठीक है, आप लोगों को एक एक स्लिप यहां पे उठानी है. खोली नहीं है मगर एक एक स्लिप उठानी है रैंडमली और मुझे देना है. ठीक है, चलो जाओ अपने अपनी जगह. जोरदार क्लैप करेंगे. चलो तो सबसे पहले मैं बुलाना चाहूंगा कोपारा मॉडल स्कूल से जो टीम आई है, दैट इज टीम ए. इनके लिए जोरदार तालियां होनी चाहिए. टीम ए में से आ जाओ एक मेंबर यहां पे. टीम ए में से तो कोई भी एक स्लिप उठा दो बेटा. चलो इनका क्वेश्चन आ गया है मेरे पास. जोरदार क्लैप्स क्लैप्स कंटिन्यू होनी चाहिए. तो बेटा जब मैं क्वेश्चन पढ़ूंगा पढ़ने के बाद आप लोगों का टाइम स्टार्ट हो जाएगा और टाइम है 60 सेकंड. तो सबसे पहला क्वेश्चन आपके लिए सबसे इजी क्वेश्चन है. Fish swims with the help of. Fish swims with the help of. यानी आप लोगों को आर्यन का नाम बताना है किससे फिश स्विम करते हैं. आपका टाइम स्टार्ट होने जा रहा है अब. शाबाश टीम ए. तब तक आप लोग भी आंसर अपने अपनी जगह पे सोच के रखो. शाबाश, जोर से बोलो. Fins. Fins is the correct answer. तो इनको मिलते हैं 10 मार्क्स. एक बार फिर से क्लैप करेंगे. तो अब मैं बुलाने जा रहा हूं टीम बी, दैट इज द न्यू मॉडल पब्लिक स्कूल ट्रैगम. इनके एक मेंबर आ जाए यहां पे और ये अपना क्वेश्चन उड़ाइए. एक ही उड़ा बेटा एक. तो इनका क्वेश्चन आ गया है मेरे हाथ में. तो क्वेश्चन है विच न्यूट्रिएंट इज एसेंशियल टू बिल्ड मसल्स ऑफ आवर बॉडी. विच न्यूट्रिएंट इज एसेंशियल टू बिल्ड द मसल्स ऑफ आवर बॉडी. एक न्यूट्रिएंट है जो मसल बिल्डिंग में लगता है, उसका नाम बताना है. आपका टाइम स्टार्ट होने जा रहा है अब. शाबाश, मशवरा कर सकते हो, एक दूसरे को बोल सकते हो. 60 सेकंड है आप लोगों के पास. नो बेटा, कार्बोहाइड्रेट इज द रॉन्ग आंसर. ओवर टू द टीम. और आंसर हो गया उसके बाद टाइम खत्म वहीं पे. ठीक है, और दिस क्वेश्चन ओवर द टीम सी. क्वेश्चन है ये, यही क्वेश्चन है. विच न्यूट्रिएंट इज एसेंशियल टू बिल्ड द मसल्स ऑफ आवर बॉडी. प्रोटीन. प्रोटीन इज द करेक्ट आंसर. शाबाश, ये था टीम सी का बोनस क्वेश्चन. अब टीम सी का कोई एक मेंबर आ जाए यहां पे अपने क्वेश्चन के लिए. शाबाश, आप बोर्ड मेंटेन करते ना सर. सर इनका क्वेश्चन आ गया. अब अपना क्वेश्चन मेरे पास. क्वेश्चन है द रे ऑफ लाइट विच फॉल्स ऑन द मिरर सरफेस इज कॉल्ड. द रे ऑफ लाइट विच फॉल्स ऑन द मिरर सरफेस इज कॉल्ड. मशवरा करने के बाद बता दो आंसर. कोई एक इंसिडेंट रे. वेरी गुड, ये इनका अपना क्वेश्चन था. अब टीम डी से अलुदा इंटरनेशनल स्कूल से कोई एक मेंबर आ जाओ बेटा.
उदाहरण स्लिप शाबाश। इनका क्वेश्चन आ गया है मेरे पास, तो क्वेश्चन है बहुत इजी क्वेश्चन है, स्लो क्वेश्चन बेटा। फ्यूजन ऑफ मेल एंड फीमेल गैमेट इज नोन एज, उस प्रोसेस का नाम बताना है। द फ्यूजन ऑफ मेल एंड फीमेल गैमेट इज नोन एज, उस फ्यूजन को क्या बोलते हैं? शाबाश, सोच के आप लोगों के पास 60 सेकंड्स है, आराम से बोल दो। टीम डी का अपना क्वेश्चन है, जैसा ख्याल रखना। रिप्रोडक्शन, नो बेटा गलत आंसर, रॉन्ग आंसर। शाबाश, नो बेटा गलत, खत्म हो गया। ओवर टू टीम कौन सी है, ई, यही क्वेश्चन है बेटा। फ्यूजन ऑफ मेल एंड फीमेल गैमेट इज नोन एज बहुत अच्छा, ये बोनस क्वेश्चन देगा। अब टीम ई में अपना अपने क्वेश्चन के लिए कोई एक मेंबर आ जाओ अपना क्वेश्चन। वेरी गुड, बहुत इजी क्वेश्चन है। व्हाट डू यू कॉल द टू नोज होल्स, नोज के जो दो होल्स है उनको क्या बोलते हैं? नॉस्ट्रिल्स। इज दैट करेक्ट? वेरी गुड, जोर से क्लैप। तो पहला राउंड यहां पे खत्म होता है। आपका स्कोर देखेंगे, स्कोर बोर्ड के नजर डालो। टीम ए का स्कोर जो है 20, टीम ए का स्कोर 20, टीम ए ने 20 मार्क्स हासिल किए यहाँ पे। टोटल क्लैप होने चाहिए टीम ए के। टीम बी ने 10 मार्क्स हासिल किए, कितने टीम बी ने, कितने टीम बी को मिले हैं? 10 मार्क्स। शाबाश, जोरदार क्लैप सुन करे। टीम सी के लिए जोरदार क्लैप, 45 मार्क्स। टीम बी ने अभी खाता नहीं खोला है और टीम ई को मिले 35 मार्क्स, जोरदार क्लैप सुन करे। नेक्स्ट राउंड जो है वो जनरल नॉलेज का है। साइंस में तो आपने कारकर्दगी अच्छी दिखाई, अब हम देखेंगे जनरल नॉलेज में। उसके लिए मैं दावत देता हूँ मेरे कोस्ट मिस साहिबा जी, वो यहाँ पे आके उन क्वेश्चन को पढ़े, ठीक है? और प्रोसीजर यही है, पहला है शुरुआत होगी टीम ए से, उसके बाद टीम बी, टीम सी, सुहाग आपको टीम ई। मिस साहिबा जी, नाउ द सेकंड राउंड स्टार्ट्स, व्हिच इज जोरदार क्लैप्स करो, क्लैप करो। आप आ जाओ पहली टीम का एक मेंबर, आ जाओ उठाओ क्वेश्चन। इन्होंने क्वेश्चन उठाया और इनका क्वेश्चन ये है, हु इज द सुप्रीम हेड ऑफ द कंट्री। आपका टाइम स्टार्ट होता है। सुप्रीम हेड ऑफ द कंट्री, प्रेसिडेंट इज द करेक्ट आंसर। इनको 10 मार्क्स मिलते हैं। टीम बी चूज करें। आपका क्वेश्चन है, व्हेन डज नेशनल साइंस डे सेलिब्रेटेड, व्हेन डज नेशनल साइंस डे सेलिब्रेटेड। नेशनल साइंस डे कब मनाया जाता है? आपको डेट बताना है। नो, रॉन्ग आंसर, रॉन्ग आंसर। द क्वेश्चन इज, when does National Science Day celebrated? Wrong answer. Next. When does the National Science Day celebrated? 28 February is the correct answer. Next team se koi ek member aa jao. Question is, which country discovered cricket? Which country discovered cricket? Cricket किस मुल्क में इजाद हुआ? England. England is the correct answer. Question है, how many times can an American president be elected? How many times can an American president be elected? Seconds आप लोगों को मिलते हैं। वो No, it's the wrong answer. Wrong answer. Question forwarded to team A. Two times is the correct answer. Very good. This is a good answer.
फोर टाइम्स के लिए अलग किया जाता है अमेरिकन प्रेसिडेंट को, इनको मिलते हैं 5 मार्क। बच्चों ने आप लोगों का टीम डी का व्हाट इज द फुल फॉर्म ऑफ इसरो ISRO फुल फॉर्म ऑफ इसरो। शाबाश, बहुत अच्छा है। एक स्पेस एजेंसी का नाम है, शाबाश। ये वही स्पेस एजेंसी है जिसने कुछ समय पहले चंद्रयान 3 लॉन्च किया था, इसरो, उसकी फुल फॉर्म आपको बतानी है। आप लोगों का टाइम जा रहा है, शाबाश, ट्राई करो, ट्राई करो। Your time is over. Question forwarded to Team E. What is the full form of ISRO? Indian Space Research Organization. बहुत अच्छा। Team E का substitute question था। तीन rounds हमारे complete हो चुके हैं यहाँ पे हमारे। जनरल नरेश के। अब हम जो Team A को round first में 20 marks मिले थे और round second में 30 marks मिले। कितने हुए? 50. टीम ए के 50 मार्क्स मिले, जोरदार ग्रैब टीम ए के, जोरदार जाया। दस मार्क्स है, किसी क्वेश्चन का जवाब नहीं दिया, तो दैट मीन टीम बी को मिलते हैं 10 मार्क्स, जोरदार ग्रैब टीम बी के लिए। टीम सी सारे क्वेश्चनों का आंसर दे दिया, इन्होंने 30 मार्क्स और इन्होंने रूटीन दोनों मिले 15 मार्क्स। इस राउंड में इन्होंने 45 मार्क्स, पहले राउंड में भी 45, इस राउंड में भी 45, इनके 90 है। टीम सी के लिए जोरदार ग्रैब, टीम सी के लिए। टीम बी को मिलते हैं 10 मार्क्स, शाबाश, जोरदार ग्रैब टीम डी के लिए भी। टीम ई, टीम ई की तरफ जो हमारे स्कूल की सेकंड टीम है, इन्होंने पहले राउंड में 30 मार्क्स, 35 मार्क्स लिए थे और सेकंड राउंड में इन्होंने 20 मार्क्स लिए, तो कुल मिला के इनके हो गए 55 मार्क्स। टीम ई, जोरदार ग्रैब टीम डी के लिए, शाबाश। ये थे कुल मिला के हमारे जो दो राउंड थे यहाँ पे, इसमें अभी तक जो लीड कर रहे हैं दैट इज द टीम सी विच इज फ्रॉम द सिटी एंजल समाज स्कूल पूनम कुबारा। जोरदार क्लैप्स करो इन सब के लिए। थैंक यू जावेद सर। अभी एक पार्टिसिपेंट के लिए हमने रिफ्रेशमेंट का इंतजाम किया है, वो अभी पूछने वाला है। आप रिफ्रेश होके उसके बाद लास्ट राउंड इस्लामियात का है, वो आपके लास्ट राउंड जो है हमारा, शायद बच्चे प्रिपेयर हो, आर यू रेडी? कौन सा राउंड है आप? इस्लामिक स्टडी, इसमें तो वैसे हर एक इंशाल्लाह माशाल्लाह सब ठीक ही होते हैं, तो इसके लिए मैं मौलवी सर से दावत देता हूँ कि वो यहाँ पे माइक ले रहे और बच्चों को हेल्प करें इनको रीड करने में। तो हम फिर से लास्ट राउंड जो है, अब लास्ट राउंड खेलने से पहले आपको अपना स्कोर पता ही है, ठीक है, इसलिए आप ध्यान से खेलोगे ताकि आपका स्कोर जितना से ज्यादा हो सके बढ़ जाए। तो मौलवी सर आप प्लीज शुरू करें। पहला क्वेश्चन टीम ए के लिए, सुने, बहुत ही आसान सवाल है, मुझे लगता है कि सबों को इसका आंसर मालूम होगा इंशाल्लाह। चलते आपका सवाल मैं पढ़ता हूँ। किस पैगंबर की जुबान बचपन में जली थी? सवाल है, किस पैगंबर की जुबान मुबारक बचपन में जली थी? बहुत आसान सवाल है, अभी कोई नहीं बताएगा, अभी कोई नहीं बताएगा। आपका टाइम जो है स्टार्ट हुआ। पैगंबर की जुबान बचपन में जली थी, हजरत मूसा, जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया। क्लब स्टील डी के लिए, माशाल्लाह, इसको टीम बी को 10 मार्क्स मिले आपने इस सवाल के। चलते हैं टीम सी की तरफ, इनमें से कोई आया अपना सवाल चूज करे। टीम सी के लिए सवाल है, चौथे आसमान पर कौन से नबी की रूह निकाली गई? चौथे आसमान पर कौन से नबी की रूह निकाली गई? बहुत आसान सवाल है, टाइम स्टार्ट हो गया। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम। टीम सी को भी 10 मार्क्स मिले आपने इस सवाल पर। चलते हैं टीम बी की तरफ, टीम डी का सवाल देखते हैं। मुझे लगता है टीम डी का सवाल जो है, इस्लाम में सबसे पहले शहादत किसको नसीब हुई?
इस्लाम में सबसे पहले शहादत किसको नसीब हुई? टाइम आपका शुरू हो गया, जवाब गलत दे दिया। चले टीम डी को ये सवाल हम देते हैं, टीम ई को, उन्हें बोनस पॉइंट मिलेगा। सवाल मैं फिर से पढ़ता हूं, इस्लाम में सबसे पहले शहादत किसको नसीब हुई? हजरत सुमैया। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया, अब चलते हैं टीम ई का जो अपना सवाल है वो अपना सवाल चूज करेंगे, इनको बोनस मिला है। अब टीम ई का सवाल मेरे पास है, बहुत अच्छा बहुत आसान सवाल है इनके लिए भी। सवाल मैं पढ़ता हूं, कौन से नबी अल्लाह ताला के हुक्म से जिंदा करते हैं? बहुत आसान सवाल है, कौन सा नबी अल्लाह ताला के हुक्म से जिंदा करते हैं? इस सवाल हजरत ईसा अलैहि सलाम, जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया। उन्होंने 10 मार्क्स हासिल किए आपने, अब चलते हैं। अब सर दूसरा सब राउंड स्टार्ट होता है टीम ए से, टीम ए की तरफ ये अपना सवाल चूज करेंगे। टीम ए के लिए सवाल है, वो कौन से नबी है जो जन्नत में सब नबियों के आखिर में जाएंगे? यानी आपको उस नबी का नाम बताना है जो जन्नत में सब नबियों के आखिर में जाएंगे। आपका आपका टाइम जो है वो शुरू हो चुका। बहुत अच्छे से आपने मशवरा करके सोच समझ के सवाल का जवाब देना होता है। जाएंगे हजरत उमेश, जवाब गलत है, ये नबी नहीं है, हमने नबियों की बात। अब यही सवाल मैं टीम बी को देता हूं, इनके लिए बोनस मिलेगा 5 मार्क्स। आगे इन्होंने इस सवाल का जवाब दे दिया तो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जवाब गलत है। अब चले टीम सी की तरफ, बोनस मिलने वाला है, 5 मार्क्स बोनस मिलने वाले हैं। अगर आपको हासिल करने हैं तो इस सवाल का जवाब देना होगा, वो कौन से नबी है? गलत दे दिया, जवाब गलत है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम, जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया। इसी तरीके से टीम बी ने जो है अपने 5 मार्क्स बोनस हासिल किए, माशाल्लाह। टीम डी ने सवाल तो था, टीम ए का सवाल था, टीम बी की तरफ ये अपना क्वेश्चन चूज करेंगे। टीम बी का सवाल मेरे पास आया, अब मैं टीम बी का भी सवाल बहुत आसान है, मन्ना व सलवा किस नबी पर नाजिल हुआ? ये आपने सुना होगा, मन्ना व सलवा किस नबी पर नाजिल हुआ? आपका जो टाइम है वो शुरू हुआ। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया। टीम बी ने अपने 10 मार्क हासिल किए, माशाल्लाह, इनके लिए क्लैप्स होने चाहिए। अब चलते हैं टीम सी की तरफ, टीम सी अपना सवाल जो है वो यहाँ पे चूज करें। टीम सी का सवाल मेरे हाथ में आया, अब मैं टीम सी का सवाल पढ़ता हूँ, आप भी ध्यान से सुने। कुरान में लफ्ज इस्लाम कितनी मर्तबा आया है? आपका टाइम शुरू हुआ। कुरान में लफ्ज इस्लाम कितनी मर्तबा आया है? बहुत आसान सवाल है, जवाब दुरुस्त दे दिया। और ये सब राउंड है, ये हम शुरू करें। मैं जहर सबसे रिक्वेस्ट करता हूँ वो इन पार्टिसिपेंट्स को, इन टीम्स को स्कोर बताए कि कौन किसका कौन सी। खामोशी से अपना स्कोर सुने, और लास्ट राउंड है आपका, इसलिए आपको अभी तीसरा राउंड चल रहा है, यानी इस्लामिक स्टडीज में टीम ए को 2 क्वेश्चन पूछे थे, अपने 2 क्वेश्चन, लेकिन उनका आंसर नहीं दिया, तो लेकिन उन्होंने अभी अभी बोनस पॉइंट 5 मार्क्स लिए, तो इनका तीसरे राउंड में 2 मार्क्स, और पहले 2 राउंड में इनके थे 50, तो 2 मार्क्स जो हुए 55। इसके बाद टीम बी, उन्होंने दोनों आंसर अच्छे बोले, तो क्या हो गए 30 मार्क्स।
जी 30 मार्क्स, मैंने दो राउंड में 10 मार्क्स मिले थे, इस राउंड में 20 मार्क्स मिले थे, 30 मार्क्स हुए इनके। इसके बाद कंसिस्टेंसी, I can say consistency, यानी 90 अभी तक, उसके बाद और 20 मार्क्स, तो दे वन अटेम्प्ट। इसके बाद टीम डी की ओर आए, उन्होंने पहले दो राउंड में से 10 मार्क्स लिए थे और इस राउंड में भी इन्होंने अभी बोनस पॉइंट 5 मार्क्स मिले, तो इनके 15 मैं रुक करता हूँ। टीम ई की तरफ जो हमारी टीम है, तो इन्होंने पहले दो राउंड में 55 मार्क्स लिए थे, तो इसके 10 मार्क्स और बोनस के 10 यानी 15, तो वो हो गए 60 एंड 10 70, राइट 55, इसके बाद टीम सी, टीम बी जो 30 मार्क्स पे है, और आखिर में टीम डी जो भी 15 मार्क्स पे है। थैंक यू। और सेकंड पोजीशन ये टाई हुआ है दो टीमों के दरमियान, केएमएस कुशी और सिटी एंजल्स स्मार्ट स्कूल दोनों को सेकंड पोजीशन। तो पहले मैं केएमएस कुशी के बच्चों को स्टेज पर बुलाना चाहता हूँ खड़े होकर इनाम हासिल करें। फर्स्ट पोजीशन के इंतजार में आप सभी लोग हैं, तो अब आपको पता ही है वो जो होस्ट स्कूल है सिटी एंजल्स स्मार्ट स्कूल